बालाघाट जिले की प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर। महानगरों की तर्ज पर शुरू हो रही सर्व सुविधायुक्त लाइब्रेरी, जहां मिलेगी सभी तरह की सुविधा। बालाघाट जिला मुख्यालय के वार्ड नंबर 32 गौरव पथ माहुले हार्डवेयर के निकट शुरू हो रही फोकस लाइब्रेरी, जिसका 10 नवंबर को नवागत आईपीएस अधिकारी राहुल देशमुख करेंगे इनॉग्रेशन। आपको बता दें कि सर्व सुविधायुक्त लाइब्रेरी 24 घंटे शुरू होगी। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों को पत्र पत्रिकाएं उपलब्ध होगी। बैठने के लिए कंफर्ट सीट, 80 सीट वाला पहला जंबो लाइब्रेरी आपके शहर बालाघाट में अब उपलब्ध होगा। याद रखिए, फोकस लाइब्रेरी वार्ड नंबर 32 माहुले हार्डवेयर वाली गली, गौरव पथ, बालाघाट। पहले आए पहले पाएं और अपनी सीट बुक करवाएं। इसी तर्ज पर शुरू हो रही है फोकस लाइब्रेरी, जहां मिलेगी आपको सभी तरह की सुविधाएं। याद रखिए, गौरव पथ वार्ड नंबर 32 माहुले हार्डवेयर वाली गली, बालाघाट।